नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल जीव सेवा ही शिव सेवा पर। दोस्तों, आज मैं आपको सर्दी और खांसी ठीक करने की एक ऐसी बेहतरीन दवाई बताने जा रहा हूं, जिसका मैंने खुद ने इस्तेमाल किया है और यह दवाई बहुत ही असरकारक है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं इस दवाई के। तो आइए जानते हैं इस दवाई के बारे में। इस दवाई का नाम है ग्रिलिंगटस सिरप। ग्रिलिंगटस सिरप जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव है, एंटी एलर्जिक एंड नॉन नार्कोटिक कफ सपरसेंट है यह। यानी आपकी जो एलर्जी से संबंधित सर्दी जुकाम आपको हो जाती है उसे ठीक करने की बेहद ही इफ़ेक्टिव दवाई है। और इसका जो है 100 ml का पैक आता है यह। और इसकी आपको किस प्रकार से यूज़ करना है वह भी आपको बता देता हूँ मैं। तो आपको इसका उपयोग एडल्ट यानी वयस्क इंसानों को इसकी जो है 1 टेबल स्पून फुल 5 ml 3 to 4 टाइम्स एड है। यानी कि बड़े इंसानों को इसे दिन में 3 से 4 बार एक एक चम्मच दवाई लेनी है। और छोटे बच्चे जो हैं चिल्ड्रंस अबव 2 ईयर्स यानी 2 साल से बड़े, तो उन्हें आप डॉक्टर की सलाह से ही इसकी खुराक दें। और आइए इस बात करते हैं इसकी कीमत की। तो इसकी कीमत भी कोई ज़्यादा नहीं, 86 रुपये 63 पैसे हैं। और यह 86 रुपये 63 पैसे में 100 ml की दवाई मिलती है आपको। तो आइए मैं आपको इसे ओपन करके दिखा देता हूँ। तो कुछ ऐसी दवाई है यह। इसके साथ आपको जो है ड्रॉप मिलता है, इसमें ड्रॉप दिया हुआ है। आप इस ड्रॉप से दवाई लें। इसमें ml दर्शाए गए हैं 5 ml 10 ml, उसके हिसाब से ही आप दवाई का सेवन करें। तो यह दवाई बहुत ही अच्छी है। तो यदि आप सर्दी खांसी जैसी समस्याओं से परेशान हैं तो यह ग्रिलिंगटस कफ सिरप आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प है। तो दोस्तों, आपको यदि मेरे द्वारा बनाया गया यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं आपके लिए नए नए वीडियोज़ लाता रहूँ। धन्यवाद।